ये कौवे हैं, इनको लगता है कि यहाँ पे कुछ इनको प्रॉब्लम हो रही है, तो कुछ थोड़े से परेशान हो रहे हैं, मतलब कुछ हो रहा है यहाँ पे। मैंने सोचा कि भाई वीडियो अपलोड करके डाल देता हूँ। हाँ, तो इस वजह से मैंने वीडियो अपलोड करके डाला हूँ।